I'll just introduce, we have a brief introduction on Dr. Hitesh Bhai Shukla. He is the alumni of Apde IIM Ahmedabad, working as a professor at Saurashtra University, Rajkot. He is a guest faculty at Entrepreneurship Development Institute of India, Ahmedabad, in the area of family business. And we look forward to your talk. Thank you. Good afternoon to you all. We have a great stories of Jyoti CNC and Balaji Wafers. I think that has covered all the points of family, successful family business. I have covered almost that point in a different language. I'm working with various family-owned business in India and across the globe, especially in Japanese family-owned business, wherein I have experience of working with 47-generation-old family business. What Virani Saab told is absolutely right. It's a crux of my 24 years working with family-owned business, that business never fail. Please write somewhere in your mind, don't write on the book. I say always, or the crux of my 24 years journey of working with family-owned business, professional, successful family-owned business never fail. It's the family fail, and as a reaction, business fail. So what needs to do for longevity of family business is to strengthen the harmony of the family business. That's the crux of my presentation in one word. Because if you have a business driver, I call managers or the professional as a business driver. Aapka business to driver bhi chala lega. Lekin, aapko agar 47 generation all family business banana hai. So what you need is to have harmony in your family business. Why have selected this career, my career? Because I'm helping so many family owners in developing their family constitution and helping them in managing the harmony and, you know, happiness in the family business. I've worked with so many Indian family businesses. I'll quote that entrepreneurship and family business is a journey of a painful of one individuals and his family, and you know, they have happiness. And so many time, the other side of the family-owned businesses that here we have not seen in this room, that end up with sorrow. That is also another side of the family-owned businesses. Well, I have put here one slide for you that gives you the crux, some business. If you talk today about the oldest business of the world, it is also family-owned business. That was started sometime in 578, 48 generation old. Perhaps this whole is not sufficient. Ke jahan unke sabhi cousins, you know, they can have their family retreats. And the biggest business of the world, that is also family-owned business. That gives you some, you know, significant of family-owned business. This is a list for just for you that what are the successful family business. When you will read some of the slide, some of the name, you will surprise. Is it a family business? Yes, they are family business. Now we look at the oldest family business, what Parakram say Germany. Germany is the second largest or the home of the oldest family business. But I have my own study, and I have worked with closely with Japanese family-owned business. If you see eight oldest business of the world, eight out of 10 are working in Japan. And if you look at the Indian history, that's not that old, right? It started sometime in 1736 and with the Murugappa and 1900 many more. I'm not going to deal with all this. All these companies with that I have on one way or other on different platforms. But the other side, the dark side of the family-owned business is that across the globe, aap kisi bhi culture mein jaiye, one thing is very clear, ki business three generations se aage nahi ja paya. Some statistics are here that 30% businesses go beyond second generation, and only 3% businesses continue beyond fourth generation. What are the reasons? My objective here to be with you all for the next 20 minutes is, hum apne business ko three generation se aage kaise leke ja sake. Agar mujhe aapko ek hi slide dikhani hai, to this slide is the best slide for you. I'll request Jayesh bhai to forward this presentation to all, so please, there's no need to get it photographs. Theek hai? ये यहीं पड़ा है, आप सब लोगों को मेल कर देंगे.
एक ही स्लाइड अगर आपको सुननी है या मुझे दिखानी है तो ये स्लाइड है जिसके ऊपर मैंने अपने 4 मॉडल्स बनाए हैं. कौन से मॉडल्स है? आई कम अप इन नेक्स्ट 2-3 मिनट्स. सी एंटरप्रेन्योर जर्नी, द 2 एग्जांपल्स व्हिच वी हैव सीन, विरानी फैमिली एंड जडेजा फैमिली, दे इट वॉज समथिंग लाइक यू नो जील, किसी का एक जुनून था जिस जुनून को एक हार्ड वर्क से एक आदमी ने जब कुछ काम चालू किया. पर आई डोंट नो अबाउट द फैमिली मच, लेकिन जब एक आदमी चालू करता है ना तो उसका फैमिली भी उनको बोलता है कि इसमें होगा. दे डाउट इवन इन देयर स्किल्स एंड कैपेबिलिटी ऑफ दैट इंडिविजुअल. लेकिन वो कौन है? करता. वो कौन है? परफॉर्मर. वो कौन है? एक ऐसा आदमी जिसके पास, जिसको वो दिखता है. अभी यहां बोला ना कि जो दूसरों को नहीं दिखता है, राइट? एंड ही स्टार्ट्स, द फर्स्ट सर्कल स्टार्ट्स हियर, द नंबर 1 सर्कल, दैट इज द फैमिली. एक आदमी एक चीज चालू करता है, धीरे धीरे कारवा बनता जाता है, उनके ही फैमिली लोग उनको सपोर्ट करते हैं. बट एनी बिजनेस फॉर द ग्रोथ, फॉर सस्टेनेबिलिटी, क्या चाहिए? देखिए, प्रॉफिट आता है एक आदमी और एक प्रोडक्ट से. अगर उसको सस्टेन करना है तो आपको क्या चाहिए? पीपल, पर्सन. पीपल, पर्सन मीन्स द इंडिविजुअल हु इज द कर्ता और द ड्राइवर और द विजनरी ऑफ द फैमिली. ही नीड्स अ टीम. ठीक है, जो वीरानी फैमिली ने बोला कि मेरे फैमिली आए, मेरे लोग आए, अभी इधर क्या इंदौर में उनका प्लान चल रहा है, वहां विदाउट देम तो क्या आया? देखिए, प्रॉफिट तो उनके पास आज भी था, राजकोट में भी था, 50 साल पहले भी था, लेकिन उधर क्या हो रहा है? व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द प्लान दैट वॉज स्टार्टेड इन हिज होम एंड द प्लान दैट इज स्टार्टेड वर्किंग इन इंदौर? देखिए, प्रॉफिट कहां से आता है? पर्सन एंड प्रोडक्ट. हम लोग यही बोलते हैं, बहुत सारे लोग मेरे को मिलते हैं कि सर हमें कुछ प्रोडक्ट दिखाए, वी वेंट टू चाइना जहां से ये प्रोडक्ट लाया. देखिए, प्रोडक्ट आएगा जाएगा, जब वो प्रोडक्ट मर जाएगा हमारा बिजनेस में मर जाएगा. लेकिन व्हाट इज मोर इंपॉर्टेंट बियॉन्ड थर्ड जनरेशन इज टू ऐड मोर पीस इन दैट पॉलिसीज एंड प्रोसेस. इफ यू हैव डेवलप 2 मोर पीस, पॉलिसीज इन प्रोसेस, योर बिजनेस बिकम सस्टेनेबल बिजनेस. Your business will grow at a faster rate. And very important thing, अगर आप family business की बात करें, वीरानी साहब ने already बोल दिया है कि मेरी strength मेरे family है. तो if I draw a pyramid, the bottom of the family owned business, the pyramid के अंदर जो उसका base रहेगा वो 5th P है, that is the parenting. देखिए, parenting we call it as a succession planning. I have with me I look succession from 2 angle. One is a ownership succession and another is a management succession. All family has a transition when it's move from generation 1 to generation 2. Mere baad, suppose we are 3 brothers and 1 sister. My father has started the business and his ownership, see, generation 1, 100% ownership concentrated, and when it comes to the second generation, this ownership is now sharing ownership. Vision will be sharing vision. And jo यू नो हमारे इंडियन फैमिली में जो बड़े भैया होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? क्राउन प्रिंस बोलते हैं, कि ये अभी पापा की जगह लेंगे. ही विल बी मैनेजिंग द फैमिली एंड द बिजनेस. प्लीज रिमेंबर हियर, कैन द सेकेंड जनरेशन रन द बिजनेस एज योर फादर वॉज रनिंग द बिजनेस? द आंसर इज नो. आपके पापा के पास 100% ओनरशिप थी, उनका हार्ड वर्क था, ही वॉज लाइक ए किंग, हिज वर्ड्स वेर द रूल्स फॉर द फैमिली एंड द बिजनेस. लेकिन अब आप बैठे हैं, आपको आपका कम्युनिकेशन आपके सिबलिंग्स के साथ कैसा होना चाहिए, वेदर इट्स अ फॉर्मल और इनफॉर्मल. जड़ साहब ने बोला कि डाइनिंग टेबल पे बैठ पे हम लोग प्लानिंग कर रहे हैं, दैट्स एब्सोल्युटली राइट, बिकॉज इट्स सिबलिंग पार्टनरशिप. एक भैया या एक बहन अपने भाई के आंख में देख लेता है, कम्युनिकेशन हो जाता है, देयर इज नो नीड ऑफ राइटिंग अ रिजोल्यूशन. बट यू नो, प्लीज रिमेंबर, व्हेन यू गो बियॉन्ड थर्ड जनरेशन, वुड यू लिव इन सेम हाउस? वुड यू लिव इन सेम सिटी? See, now business has grown and it's the need of the business that somebody may have to live in America, somebody needs to live in Mumbai, somebody needs to take part in Rajkot. Jo yahan baithe baithe kya karega? Manufacturing dekhega. Rajkot, Mumbai wala aadmi kya karega? Marketing dekhega. International business America se chalta hoga. In that case, please remember, now the business ownership, third generation is scattered. Yahan pe main aapko ek red line dikhana, red signal dikhana chahta hoon. मैंने बोला था, प्लीज बी विथ मी इन दिस एग्जाम्पल. कितने ब्रदर है? 3 ब्रदर, एक बहन है. पापा ने चारों को ओनरशिप दी है, पापा ने अपनी ओनरशिप 25% इक्वल सबको दिया है. अब थर्ड जनरेशन में जब हम आते हैं तो पहले भैया है, उनके 2 लड़के हैं,
दूसरे के दो लड़की है, दिस इज वेरी सिंपल, मेकिंग दो दो ही रखते हैं, तीसरे के यहां एक लड़का एक लड़की है, लेकिन बहन के यहां एक लड़का है, बहन शादी करके कहां गई है, दूसरे फैमिली में, इट इज सपोज लेट्स टेक इन एग्जाम्पल, इट्स शाह फैमिली, शाह के घर से बहन गई है मेहता फैमिली में, मेहता फैमिली इज ऑल्सो अ बिजनेस फैमिली, दे हैव ऑल्सो देयर आइडेंटिटी, लेकिन थर्ड जनरेशन में मेहता फैमिली के पास कितनी ओनरशिप है, उनका एक ही बेटा है, कितना हुआ 25%, और बाकी जो ओरिजिन ऑफ द फैमिली है उनके बच्चों के पास कितना है 12.5, 12.5, 12.5, समथिंग लाइक दिस, यू नो, अगर बच्चे ज्यादा हो गए तो ओनरशिप कितनी होगी, दैट विल बी स्केटर्ड ओनरशिप. अब जब लोग बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बैठेंगे तो वुड यू कंसिडर इट एज अ सास बिजनेस और मेहताज बिजनेस. एक रेड सिग्नल मैं आपको और बताना चाहता हूं, अगर आपके पास फैमिली कंस्टिट्यूशन नहीं है, देखिए अगर हम लोग यहां आज एक गेम खेलना चाहते हैं और गेम खेलते खेलते हम लोगों ने बहुत बार क्रिकेट खेला होगा जब लोग हम लोग छोटे थे, रूल्स कब डिफाइन करते हैं, गेम के रूल कब डिफाइन करते हैं, बिफोर स्टार्टिंग द गेम. अगर हम लोग गेम स्टार्ट करते हैं, आप मेरे को बोलते हो कि सर आप आउट हो गए, मैं बोलता हूं आई एम नॉट आउट बिकॉज आपने हमें रूल पहले दिखाया नहीं है. हम कब रूल डिफाइन करना चाहते हैं, देखिए फैमिली में एज सच देयर इज नो रूल बिकॉज फैमिली सिस्टम एंड बिजनेस सिस्टम वी हैव टू कीप सेपरेटली, बट हम लोग रख नहीं पाते. बिजनेस इज अ ग्लू फॉर एंटायर फैमिली. कब तक ग्लू है बिजनेस, जब तक बिजनेस इज अ हैन, बिजनेस इज गिविंग यू अ गोल्डन एग, जब तक वो मुर्गी आपको रोज सोने का इंडा देगी, एवरीबडी इज इंटरेस्टेड इन बिजनेस. आई हैव मेनी फ्रेंड्स इन मुंबई, जिसमें से कभी आइएगा मेरे साथ, मैं आपको पूरा स्टोरी बताऊंगा. एक फैमिली में जब बिजनेस बहुत अच्छा था, ऑल ऑफ ए सडन कुछ हो गया, कभी कुछ ऑल ऑफ ए सडन नहीं होता है, लेकिन हो गया, होने के बाद इट बिकम्स अ थ्रेट फॉर द फैमिली और फैमिली से सब लोग भागते गए. नाउ देयर इज नो वन हु टेक्स द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ दिस बिजनेस एंड द फैमिली. सो दैट इज अगेन अ रेड सिग्नल फॉर ऑल द फैमिली ओनर्स, व्हाई द बिजनेस डोंट गो बियॉन्ड थर्ड जनरेशन. अगेन वी कम बैक टू दिस स्लाइड. So, you know, expectations from generation 1 to generation 2 and generation 3 are different. See, family's expectations, what Virani Saab said, he don't work for the profit. He work, unko kya chahiye, unko ek identity mila. Virani family is working for their own brand. They are working for their own reputation. Jadeja family is working for that. But suppose I am a professional person who is neither from the family nor have any investment, who has invested for the growth of the business. See, their expectations who are investor, their expectations, they don't look ki aapka family business mein kya ho raha hai. Mujhe mere paise ka agar expected return mil raha hai, main aapke saath hoon. Jis din mujhe mera return nahi milega, main bolunga boss mera exit karo. Mere paise mujhe wapis do. I am not interested, aapka business itna grow hoga, itna naam hoga. Mujhe kya chahiye? Mera ek hi expectations hai. Kya hai? ROI. मुझे प्रॉफिट चाहिए. एंड थर्ड सर्कल, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, प्लीज रिमेंबर दिस सर्कल व्हेन यू ऐड. आई हैव अ स्पेशल मॉड्यूल, जर्नी फ्रॉम फैमिली बिजनेस टू बिजनेस प्रोफेशनल. बिजनेस को कैसे प्रोफेशनल बनाया जाए, देखिए आपके पास गाड़ी है, आप खुद चला रहे हो, लेकिन अगर आपको उसको आगे लेके जाना, आगे मतलब योर विजन इज टू गो बियॉन्ड थर्ड जनरेशन, बियॉन्ड 3,000 crore, बियॉन्ड इंडिया, then you need to have your CEO, I call it as a business driver. Wo aapke vision ko aage leke jayega, professional person. If somebody asks me that what are the three challenges of family-owned business, what I have derived, the three, number one, two, and three challenge of family business, the number one challenge is attracting skill. Attracting skill. The day you attract the right people for your growth, for your business, forget and develop the ownership. Second challenge, you know, when you are developing the third circle, you should not make a two class of employee in your organization. Ek mera bhai hai jo mere sath kaam kar raha hai, to unke liye rule different hai, aur ek bahar se aaya hua hai jinke liye rule different hai. To karna kya hai, only one class of employee, whether he is from my family, whether he is a owner from the family, or whether he is from my blood roots, mujhe un logo ke liye rule kaise rakhne hai, same rule, then there will not be any problem in the business or in the family, right? Because the third circle is not interested, aapka naam kya hoga, aapka paisa kya hoga, maine invest bhi nahi kiya hai. Third person kya chahta hai, unko chahiye recognition and professional career growth. The day aapko apna professional career growth dikhega,
एक आदमी आपके साथ 50 साल 60 साल तक रहेगा. What I mean to say that there are transitions and all transitions is painful and how you can manage, because we are wearing many caps all the time. I may be wearing a father's cap, I may be wearing a CEO's cap, but my role is different. I want to quote here, without name one company with that I have worked. It's a chain of the business jinke paas aaj globe mein 74 hotels hai, 74 hotels bahut sare world ke andar hai. इंडिया के अंदर भी एक है. आफ्टर वर्किंग फॉर 24 ईयर एक बच्चा उसके पापा के साथ 24 ईयर काम किया, ही डेवलप ए स्किल. प्लीज रिमेंबर, ट्रांसफरिंग नॉट ओनली ओनरशिप इज नेसेसरी बट ट्रांजिशन ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप स्किल एंड कैपेबिलिटी इज ऑल्सो नेसेसरी फॉर द सर्वाइविंग ऑफ एनी फैमिली बिजनेस फॉर बियॉन्ड थर्ड जनरेशन. ठीक है, मैं बात कर रहा था आपको उस होटल की जिसके सीईओ मतलब फादर इज वेयरिंग टू कैप, सीईओ चेयरमैन जो बोलो, उसका बेटा उसके साथ 24 ईयर काम किया. ही डेवलप, ही वॉज लुकिंग आफ्टर द रेस्टोरेंट बिजनेस. पूरे वर्ल्ड का रेस्टोरेंट बिजनेस उन्होंने बच्चे ने किया है. बट इट वॉज अ टाइम कि आज मैं रिटायर हो रहा हूं. वहां एक फैमिली और नॉन फैमिली मेंबर्स का मीटिंग चल रहा था, तो बच्चा तो नहीं था अब, वो भी अराउंड 48 का हो गया था, 50 के नजदीक आ गया था. एंड फादर वॉज अराउंड 65. उन्होंने बोला कि आज मैं मेरा चेयरमैनशिप दे रहा हूं, मतलब अब मैं रिटायर्ड हो रहा हूं. प्लीज व्हाट अभी जो वीरानी साहब ने बोला उसके ऊपर भी मैं आने वाला हूं, लेकिन मैं ये केस को पहले खत्म कर दूं. तो बच्चा ऐसे ही खड़े होने वाला था कि अब ये किसको कैप मिलने वाली, ये क्राउन किसको मिलने वाला है, मुझे मिलेगा. इंडिया में ज्यादातर बिजनेसेस कैसे होते हैं, ट्रांसफर. सी इंडिया में हम लोग बिजनेस को गिफ्ट करते, बेटा तू कुछ करे ना करे कल से ये चेयर तेरा है. आई रिक्वेस्ट ऑल द ओनर्स ऑफ द फैमिली बिजनेस, प्लीज प्लीज अपने बेटे को कैपेबल बनाइए, बेटी को कैपेबल बनाइए. देन ओनली इफ यू कैन ट्रांसफॉर्म योर विजन इनटू देम, इफ यू कैन ट्रांसफॉर्म योर एंटरप्रेन्योरशिप स्किल, देन ओनली. एंड वेरी इंपॉर्टेंट इज व्हाट पराक्रम सी सेड, हमको फ्रूट अच्छे चाहिए, स्किल ट्रांसफर कर सकते हैं, लेकिन व्हाट वेरी इंपॉर्टेंट इज द रूट्स. हमारे बिजनेस के रूट्स कैसे होने चाहिए, स्ट्रांग होने चाहिए. रूट्स कैसे होंगे, वैल्यू एंड विजन. बिफोर टेकिंग एनी बिजनेस डिसीजन, अगर मैंने मेरा विजन उधर रखा, तो प्लीज रिमेंबर माय बिजनेस विल ऑलवेज गो बियॉन्ड थर्ड जनरेशन. उसी होटल में फिर वापिस आते, बच्चा जब वो अनाउंस हो रहा था फादर की आज मेरे बाद कौन चेयरमैन होगा, बच्चा आई हैव वीडियो ऑफ दैट रिकॉर्डिंग ऑफ दैट फैमिली बिकॉज आई एम वर्किंग विद दिस फैमिली. बच्चा ऑलमोस्ट खड़ा हो गया था कि अब मेरी बारी है. फादर ने अनाउंस किया कि एक्स मिस्टर एक्स विल बी द नेक्स्ट सीईओ ऑफ दिस ग्रुप ऑफ होटल्स. बच्चा बहुत ही परेशान हो गया, सब लोगों को भी हैरानी लगी. बट एट द एंड ऑफ द मीटिंग I was there with the family, with the businessman and with his son. The father उसके बेटे को hug करके रो रहे थे कि बेटा, it was not the decision of the father, it was the decision of the chairman. I was wearing two cap, but when I was sitting on the chair, it was the time to take the decision by the chairman, not by the father. और मुझे मालूम है अगर मुझे restaurant बनाना है, तो तुमसे अलावा कोई इस दुनिया में उस restaurant business को आगे लेके नहीं जा सकता है. लेकिन रेस्टोरेंट इज अ वन ऑफ द बिजनेस सेगमेंट, नॉट द बिजनेस एज ए होल. ठीक है, अगर हम लोग, प्लीज रिमेंबर, मैं आपको एक क्रक्स और दे रहा हूं आज से, यहां से लेके जाने के लिए एक और पंचलाइन दे रहा हूं. बिफोर टेकिंग एनी डिसीजन, प्लीज पुट टू थिंग्स बिफोर योर डिसीजन. एक, आपकी वैल्यू सिस्टम क्या बोल रही है. इफ योर वैल्यू इज मैचिंग विथ योर विजन, डू इट. इफ इट इज नॉट मैचिंग विथ योर विजन, प्लीज डोंट डू इट. कुछ भी हो जाए उसको मत करिए. मैं आपको एक नाम नहीं ले रहा हूं, आप सब लोग समझ जाएंगे. एक बहुत बड़ा वैष्णव फैमिली जो पेट्रोलियम इंडस्ट्री के साथ है, उनका बेटे ने एक दिन सोचा कि मुझे बर्मिंगहाम का एक बहुत बड़ा नॉनवेज बिजनेस है, उसको एक्वायर्ड करना है. ऑलमोस्ट पेपर वेयर साइन, इट कम्स इन द ऑल टेक्निकल न्यूज़पेपर, बहुत बड़ा हेडलाइन आ गया कि यह फैमिली अब नॉनवेज में जा रहा है. लेकिन उसका एक फैमिली मीटिंग हुआ, उसमें माता जी ने बताया कि हमारे, वी आर वैष्णवस, वी कैनॉट मूव इन टू दैट बिजनेस. आवर ऑब्जेक्टिव इज नॉट टू मेक मनी.
our value system does not permit, and you will surprise, wo business ko usi din loss ke saath bech diya. Entire story is available on Google. You can Google it and you can find it. Another story I'll quote with you, with a SME working in Coimbatore, my own friend, jinhone ek cloth business mein manufacturing cotton business kar raha hai, lekin ek din unke next generation bahar se padh ke aayi Coimbatore, Tamil Nadu, ye log chahte the ki hum log kuch aisa kare ki ab hum log zyada se zyada paise banaye. To bacche ne socha ki hum log ek distillery yahan banaye, wine mein bahut paisa hai, project report aa gaya, koi consultant ko diya kahan se machinery lena hai, sab kuch sab. But please remember the third generation, what Mr. Virani was saying, main aapko us cheez pe bol raha hu ki your role must be changed time to time. Wo bol rahe ki main 12 saal se factory road jata hu, but I am not the driver now of the business, mera role ab different hai. He was at the number one. If you see generation one, whether it's a Parakram Sir's business, whether it's a Virani Saab's business or anybody else's business, aap pehle kaun honge? The star player of your team. Fir kya hoga? Aap apni team banayenge. Dekhiye, us time bhi aap khelte honge, lekin aapka kaam kya hai? Dusra kaise acha khele. Unhone bola, mere family mein koi ek hai ya zero hai, team mein ek hai ya zero hai. Sabka importance hai. Aaj zero hai, kal usko humne freedom diya, usko humne capable banaya, he will do something differently. Right? Wo aage aayega, business aage aayega. Family mein ek togetherness zyada hoga. Jab yahan togetherness, I'm always focusing. Main mere 3 din ka training hota hai, kabhi ye nahi bolta 3 din mein ki profit kaise lana hai. That is not my objective at all. Mera objective yahi rehta hai ki kaise hum log togetherness badhaye, kaise hum log family retreats kare, kaise hum log family constitution banaye. Isi ke upar mera hamesha hi 3 din ke andar ek hi kaam karna hota hai. Yahan pe jo bola ki generation 1 mein aapka kaam kya hai, you are the star player, team building, and then your role change. Role change kya hota hai? Then you become a mentor, coach. Aapko kya banna hai? Coach banna hai. Coach kabhi ground ke andar nahi jata khelne ke liye. Wo dusron ko dekhta hai ki aap log kaise khelte ho aur unko batata hai ki kaise khelna chahiye. Lekin ab jo saab bol rahe na, that is the fourth level. But you know, coach kon ban sakta hai? Coach wahi ban sakta hai agar leadership ki baat kare. So that is the reproduction level of leadership. Reproduction level kya hota hai? Ab mujhe mere jaisa koi aadmi mil gaya hai ya ban gaya hai mere organization mein, to he will take the charge of my business and the family. Hum yahan pe ek galti karte hai ki ek hi aadmi ko dono cheez dete hai, family and business. The one thing we have to see is we have to keep both the systems separately. Please remember, ye dono system aapke kaise hone chahiye? Different hone chahiye. Agar family mein hai, dining table pe hai, there is no rule. Yahan pe gulab jamun pade hai, mujhe kitne khane hai, there is no rule. Lekin main business mein hoon. I worked with one of the FMCG, biggest FMCG of India, jo 6th generation mein abhi kaam kar rahe hai. Can you image one 6th generation family tree? But unke 6th generation mein se sirf 2 log board of director mein hai. Aap sochiye to sahi ki 6th generation mein maan lo main bhi hoon. Up, see, now it's not a matter of money. Now it's a matter of identity. Now it's a matter of power. Now it's a matter of control. Now it's a matter of, you know, social obligations and all the things. Right? Kya meri bibi mujhe raat ko sone degi ki tera bhaiya roj TV pe aata hai, roj kuch na kuch bolta hai, aur tere paas bhi equal ownership hai, lekin tera naam kahin board pe nahi hai, tera naam kahin bhi nahi hai. हमने एक मॉडल बनाया है, हमने एक मॉडल बनाया वर्किंग विद 24 इयर्स, कि जहां पे फैमिली में, मैंने बोला ना कि ऑल ट्रांजिशंस कहां पे आते हैं, मैनेजरियल लीडरशिप. मेरा बेटा चेयरमैन बनेगा या मेरे भाई का बेटा चेयरमैन बनेगा? देखिए, ये सबसे बड़ी विलंबना है फैमिली बिजनेस के अंदर. वी हैव डेवलप्ड अ मॉडल कि आपके बिजनेस में कहां पे कॉम्प्लेक्सिटी है, उसको आइडेंटिफाई करिए, वो बहुत कम मिलेगी. हमने उस मॉडल में जिसके ऊपर ज्यादा फोकस किया है, आपके फैमिली में कहां पे कॉम्प्लेक्सिटी है, द डे यू फाइंड द कॉम्प्लेक्सिटी आपको उसका रूल्स मिल जाएगा. देखिए, यहां ये फैमिली बिजनेस में जब एक बार पेन हो गया ना, होने के बाद उसका कोई सॉल्यूशन नहीं है. दुनिया की सब चीज की दवाई होगी,
लेकिन फैमिली के अंदर जब कोई पेन होता है बिकॉज वी हैव नॉट डेवलप दैट सिस्टम, अगर हमें कुछ करना है. ये इधर एक सेकेंड लाइन में वर्ड लिखा है, क्या लिखा है? नहीं नहीं यार, चलो उसके ऊपर बात करके मैं मेरी बात खत्म करूंगा. मुझे 5 मिनट और दिया गया है. थैंक यू फॉर गिविंग मी हेमंत भाई 5 मिनट. दिस इज वन ऑफ द स्टोरी ऑफ अहमदाबाद गुजराती फैमिली जिनके साथ मैं काम करता हूं. थर्ड जनरेशन ओल्ड फैमिली बिजनेस, जिनका ओरिजिनल बिजनेस चाय का ट्रेडिंग करना था, चाय बेचते थे. धीरे धीरे उनका बहुत अच्छा नाम हो गया, इंडिया में एक ब्रांड बन गया. एंड वन फाइन डे दे डिसाइडेड टू गो ग्लोबल. एंड वो एक्सपोर्ट करते थे, लेकिन एज ए ब्लैंड, चाय की ब्लैंड उसको एक्सपोर्ट करते थे यूरोप के अंदर. बट अभी सेकेंड जनरेशन ने सोचा कि भैया ऐसा करें बाबा जी कि हम अपना ब्रांड क्यों ना बनाएं. वही अपनी चाय से बेच के पैसा कमा रहा है और हमें एक्सपीरियंस हो चुका है, मैं यूरोप में पढ़ा हूं, थर्ड जनरेशन, तो हम क्यों इस बिजनेस में आगे ना बढ़े. तो ऑल थ्री लुक इन टू दैट, रिपोर्ट बन गया, एग्री हो गए. एक प्रॉब्लम आया, देखिए फर्स्ट सर्कल फैमिली एग्री, सेकेंड सर्कल क्या आता है बॉस? पैसा. पैसा किसी भी बिजनेस को ग्रो होने के लिए क्या चाहिए? पैसा. यहां पे ये बिजनेस ओनर ने ट्राई किया कि मुझे मार्केट से पैसे मिल जाए, इधर से मिल जाए, बैंक से मिल जाए, बट अनफॉर्चुनेटली वो वर्कआउट नहीं हो रहा था. ये बात उनकी जो सेकेंड जनरेशन थी, वो बच्चे की वाइफ सुन रही थी घर में कि माय हस्बैंड एंड माय फादर इन लॉ फेसिंग सम प्रॉब्लम ऑफ फाइनेंस फॉर द ग्रोथ ऑफ द बिजनेस. लेकिन वो एक दिन रात को एक बात हुई हस्बैंड एंड वाइफ के बीच में. प्लीज रिमेंबर वन मोर क्रक्स ऑफ द स्टोरी या फैमिली बिजनेस. जनरली आई एम यूजिंग द वर्ड जनरली, नॉट ऑलवेज, बोर्डरूम डिसीजंस आर टेकन इन द बेडरूम एंड इट गेट्स अप्रूवल इन द बोर्डरूम. बियॉन्ड थर्ड जनरेशन, नॉट टॉकिंग अबाउट द फर्स्ट जनरेशन, बट इट इज हैपनिंग बिकॉज मैंने 24 साल 5000 से ज्यादा फैमिली ओनर्स के साथ इंटरेक्शन किया है. यू नेम एनी बिग ग्रुप ऑफ इंडिया, आई हैव वर्क विद देम ऑन वेरियस प्लेटफॉर्म्स. ठीक है, यही फैमिली में वाइफ ने बोला कि मैं मेरे पापा की इकलौती चाइल्ड, आई एम द ओनली चाइल्ड ऑफ माई फैमिली एंड यू नो माई फादर इज अ बिग बिजनेसमैन, उनके पास बहुत सारे पैसे सरप्लस पड़े हैं. आप बोले तो मैं मेरे पापा को बात करूं. इट वॉज अ ट्रेडिशनल गुजराती फैमिली, तो दे उन हमारा ट्रेडिशन ऐसा है कि हमें इन लॉज से पैसे नहीं चाहिए. बच्चे ने पापा से बात किया बिकॉज इट वॉज अ ड्रीम प्रोजेक्ट ऑफ हिज सन थर्ड जनरेशन, यार ये पैसे अल्टीमेटली तो हमारे घर ही आने वाले हैं. बट पापा ने बोला कि बेटे हमें इन लॉज से पैसे नहीं लेने हैं, समहाउ कुछ हम मैनेज नहीं कर पाए, तो हमारे पैसे आए इन लॉज के यहां से. जैसे पैसे आए, बिजनेस ग्रोथ हो गया, 6-8 महीने में यूरोप में चले गए. थर्ड जनरेशन शिफ्टेड टू यूरोप, एक प्रोफेशनल टीम को लेके, थर्ड सर्कल को लेके, बिजनेस ड्राइवर को लेके, बहुत अच्छा चल रहा था. एक दिन उनकी जो बेटे की बहू थी, उन्होंने एक प्रपोजल रखा कि मेरे मामा जी, माई मैटरनल अंकल, उनके टी गार्डन से आसाम के अंदर, आप जानते ही हो, वाई कांट वी डू सम बैकवर्ड इंटीग्रेशन. यार हम ऐसा भी कर सकते हैं ना कि वो अब बाहर से चाय लेते, मामा के यहां से चाय ले, क्या फर्क पड़ता है? सो देयर वाज नो पॉइंट टू से नो. तो अब चाय कहां से आने, रॉ मटेरियल कहां से आने लगा? मामा की दुकान से, मामा के गार्डन से चाय का ब्लेंड आने लगा. उसको प्रोसेस किया, 6 महीने के बाद पता चला कि हमारा सेल्स घट रहा है, नॉट ओनली इन यूरोप बट इन इंडिया ऑल्सो. एवरीबडी नोज प्रॉब्लम कहां है. इट इज इन फैमिली बिजनेस टर्मिनोलॉजी आई कॉल इट एज अ एलिफेंट इन द रूम. सबको मालूम है प्रॉब्लम कहां है, वेयर इज द बॉटलनेक, लेकिन बोलने के लिए कोई तैयार नहीं है. लेकिन एक मेरे जैसा आदमी था, हमने आइडेंटिफाई किया, बिकॉज यू नो जब सेल्स घटता है तो हम बाहर वाले को प्रेशर करते हैं कि तो आप सेल्स टीम काम नहीं कर रहे हो, ये नहीं कर रहा. अभी यही आदमी तुम्हारे साथ 25 साल से काम कर रहा है, इसी की वजह से हमारा सेल्स ग्रो हो रहा था. आपको देखना चाहिए कि कहां प्रॉब्लम है. फाइनली वी सॉर्टेड आउट कि ये प्रॉब्लम इज बिकॉज ऑफ द रॉ मटीरियल, हमारा प्रॉब्लम रॉ मटीरियल है का है. अब देखिए धीरे धीरे पैसे कहां से आए, पैसे कहां से आए बॉस?
इन लॉस के सो गए क्या? अभी खाना बाप मिलेगा, मिलेगा 10 मिनट. आई नो आई एम इन बिटवीन यू एंड योर फूड, लेकिन मैं सोने नहीं दूंगा आपको. ठीक है, चाय भी कहां से आ रही थी? मामा के घर से. देखिए, जिसका अपर एंड हो गया एंड मेंटेनिंग रिलेशन इज अ बिग चैलेंज इन फैमिली. फादर ने डिसाइड किया, हम लोगों की एक मीटिंग हुई, हम मतलब एडवाइजर्स, प्लीज रिमेंबर आपको टाइम के साथ फैमिली ओनरशिप बियॉन्ड थर्ड जनरेशन क्यों नहीं जाते? बिकॉज दे डू नॉट हैव एडवाइजर्स, राइट एडवाइजर. एडवाइजर को मतलब क्या है? अब थर्ड जनरेशन के बाद एडवाइजर होते अपने एक दो तीन की प्लेयर्स, वो आके बताते कि आज आपके भैया ने ये किया, उधर ये भैया ने ये किया, उधर वो किया. डोंट कम्युनिकेट दैट, दैट इज नॉट रिक्वायर्ड. अगर वो कम्युनिकेशन चालू हो गया तो आपका हार्मनी एंड हैप्पीनेस चला जाएगा. हमने एक मीटिंग किया और एक फाइनेंशियल कंसल्टेंट को हायर किया कि भैया हमें कितने भी इंटरेस्ट पे क्यों ना लेना पड़े, हमें पैसे चाहिए मार्केट से. वी मैनेज इट इन 1 मंथ. और पहले वो पैसे इन लॉस को वापस किए कि थैंक यू वेरी मच, आपने हमें लोन दिया था, इट वॉज कंसिडर एज अ लोन, हमारा बिजनेस अभी ग्रो कर रहा है, इट्स बिकॉज ऑफ यू ओनली, थैंक यू. पैसे वापस कर दिए. देन ग्रेजुअली इन 3 मंथ, तब तक हमारा सेल्स 25% पे आ गया था, मतलब वी लॉस अराउंड 75% ऑफ आवर सेल्स. धीरे धीरे हमने मामा को बोला कि मामा जी आपका चाय बहुत अच्छा है, लेकिन हमारी यूरोप की जो डिमांड है ना वो डिफरेंट है. सो व्हाट माय पॉइंट हियर इज, एवरी फैमिली नीड्स टू डिफाइन कि आप बिजनेस के अंदर किनको अलाउड करेंगे, किनको नहीं करेंगे. ठीक है, और लास्ट बात पे मैं ये बता रहा हूं, प्लीज ये 3 सर्कल के अगर आप जाएंगे तो सबका एक्सपेक्टेशंस डिफरेंट है. सबका एक्सपेक्टेशंस डिफरेंट का मतलब ये है, सपोज आई एम 4th जनरेशन, योर कजिन कंसोर्टियम, मैं इस बिजनेस में काम नहीं कर रहा हूं. देखिए, सबसे बड़ी चैलेंज आती है, मैंने बोला स्किल, स्केल एंड सक्सेशन. अगर मेरे को कोई 3 बात पूछे कि ये क्या 3 प्रॉब्लम है, तो उसमें सबसे बड़ी बात है स्किल. देखिए, 6th जनरेशन में हमारा जो एक बच्चा है वो सबसे ज्यादा टैलेंटेड है, सबसे ज्यादा मेंटली स्ट्रांग है, जिसके पास विजन है. बट यू सी दिस पीपल एस इज मोर कैपेबल, इज गेटिंग बेटर अपॉर्चुनिटी आउटसाइड द वर्ल्ड एंड ही विल नॉट रेडी टू वर्क इन द बिजनेस. अगर वो बिजनेस से चला जाएगा, बिजनेस में कैसे लोग रहेंगे? बिजनेस में वही लोग रहते हैं जिनको आउटसाइड अपॉर्चुनिटीज नहीं मिलती है या कम मिलती है. अगर ऐसे लोगों से आप बिजनेस करोगे तो आपका ग्रो नहीं होगा. बहुत सारे चीज है, ये फैमिली स्प्लिटिंग क्यों होता है, कैसे होता है, इट्स बिकॉज ऑफ डिफरेंसेस. कभी डिफरेंसेस जब भी होना, शाम को घर जाने से पहले अपने डिफरेंसेस को क्लीन करो. जैसे हम अपना टेबल क्लीन करते हैं, आई हैव अ मॉड्यूल कॉल रिलेशनशिप क्लीनिंग. अगर हम रिलेशनशिप को क्लीनिंग करेंगे तो कुछ प्रॉब्लम्स नहीं होंगे. ये सब चीज़ें फैमिली कंस्टिट्यूशन यू नीड टू डेवलप. इंडियन बिगेस्ट फैमिली, दे डू नॉट हैव रिटन फैमिली रूल्स. मैं व्हील की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं फैमिली रूल्स की बात कर रहा हूँ. मेरी बिलीफ क्या होगी, मेरा बिहेवियर कैसा होना चाहिए, मेरा बिजनेस कैसा होना चाहिए, दैट वुड बी फॉलोड नॉट ओनली बाय मी बट इट इज एग्रीड एंड इट इज टू बी ट्रांसफर अक्रॉस द जनरेशन. देन ओनली आपका बिजनेस कैसा होगा बियॉन्ड 3rd जनरेशन, आप वो 3% में आओगे. ठीक है, या आई विल स्कीप इट, इट्स अ ब्लड और स्वेट इक्विटी, आई विल स्कीप इट. ओके, दिस इज ऑल रिकैप. एनी क्वेश्चंस देन we will have on this. Thank you very much. I thank CII and the authority for giving me the opportunity. Thank you very much. Thank you all. For